ट्रेन में बैठे हैं, बड़ा मजा आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हम लोग कराची के सफ़र के लिए रवाना हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और उसके साथ वाले बेल आइकन पे भी आप क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी हमारी न्यू वीडियो आए आपको सबसे पहले पता चल जाए। सो लेट्स वॉच दिस वीडियो। हम लोग आ गए ट्रेन में, चलो अब बैठ जाते हैं। मामा मुझे बर्थ पे जाना है ऊपर, मामा मुझे बर्थ पे जाना है। अच्छा ठीक है बेटा, मैं आपकी हेल्प करती हूँ लेकिन पहले बैठ तो ओके। मामा ये ट्रेन तो बहुत हिल रही है। बेटा ट्रेन है तो हिलेगी तो सही, चलो ऊपर चले। वाह हम लोग बर्थ पे आ गए, यहाँ पे तो हम जंप भी मार सकते हैं। मामा मुझे तो नीचे उतार दे। ओ हाँ ये लो उतर जाओ। मामा क्या मैं यहाँ लेट जाऊँ? बेटा देखो ये बर्थ है, तुम यहाँ लेट सकती हो लेकिन देखो आराम से लेटना, ये ना हो कि तुम गिर जाओ। ठीक है। मामा बोलो कौन है? बेटा अगर हम लोग ट्रेन में आए हैं तो कोई और नहीं आ सकता। ओह हाँ मैं भूल ही गई थी। वो लोग कितने छोटे लग रहे हैं, कीड़े जैसे। मामा एक बात तो बताए, क्या हुआ बेटा? हम लोग असल में कराची जा क्यों रहे हैं? बेटा आपके सामने ही मैंने इतनी तैयारियां की, आपको इतनी बार बुलाया, इतना काम करवाया आपसे, फिर भी आपको ये नहीं पता कि हम क्यों जा रहे हैं। अरे अच्छा बता तो दे। बेटा आपके मामू की शादी है तो हम लोगों को जाना है। ओह मामू की शादी, बड़ा मजा आएगा। ये मैं वहाँ बहुत मजा करूँगी। हाँ बहुत मजा आएगा। मामा लगता है कि कोई टीवी देख रहा है। बेटा ट्रेन में टीवी होता है तो हम लोग आराम से देख सकते हैं। मामा मुझे भी देखना है, मुझे कार्टून लगा दे, कार्टून लगा दे। बेटा नहीं, सारे लोग न्यूज़ देख रहे हैं तो हमें डिस्टर्ब क्यों करें। अच्छा बेटा देखो मेरे ख्याल से अब हम लोगों को रेस्ट कर लेना चाहिए है थोड़ा सा, क्योंकि हम लोग काफ़ी देर से मतलब जल्दी निकले थे तो हम लोगों को अब सो जाना चाहिए थोड़ी देर, फिर हम लोग जाग जाएंगे। ठीक है मामा नीचे चलते हैं। ओके बेटा। फ्रेंड्स आप लोगों को तो पता है कि मैं कराची क्यों जा रही हूँ और जब मैं कराची पहुँचूंगी तब मैं आपके लिए एक और मज़ेदार सी वीडियो लेकर आऊँगी। तो आप लोग दुआ करें कि मैं कराची खैरियत से पहुँचूँ ताकि आपको मज़े मज़े की वीडियोस मिलती रहे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना ना भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।